बिस्किट और चाय डेडली कॉम्बो है भाई। अरे अरे नहीं, अरे नहीं, डूब गया। नहीं, हाँ, ये क्या हो रहा है? बेटे, क्या तुम्हारा बिस्किट ये बारबून बिस्किट था? बारबन या ये मारीगोल्ड बिस्किट? और परी तुम्हें हाथ रही है क्या मेरी चाय में? नहीं नहीं बेटे, चलो चलो एक और ऑप्शन देती हूँ, ये मसाला मैगी। और मैंने सुनी है ये स्टोरी, अगर ऑनेस्ट रहो तो परी सब कुछ दे देती है। परी हक के भाग गई।